क्या एक्स्ट्रा रैम ऐड करने से आपके पीसी का परफॉर्मेंस इंप्रूव हो सकता है? जानने के लिए इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिए। बूम! हे गाइस, कैसे हो आप? मैं हूं रंजित कुमार और आप देख रहे हैं द प्लैनेट ऑफ रिव्यूज TPR और मैं फिर से हाजिर हूं एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, मैं काफ़ी समय से अपने पीसी लैपटॉप से बड़ा परेशान था क्योंकि उसका परफॉर्मेंस था काफ़ी लो हो गया था, काफ़ी लो था क्योंकि हेवी टास्किंग और मल्टीटास्किंग करने से वो हैंग होने लगता था। सो मैंने काफ़ी रिसर्च किया और सोचा कि चलो इसे अपग्रेड किया जाए। तो मैंने रैम का सिलेक्शन किया कि मैं इसमें एक्स्ट्रा रैम ऐड करूँगा। तो आज के इस वीडियो में मैं यही दिखाने वाला हूँ प्रूफ के साथ कि क्या एक्स्ट्रा रैम ऐड करने से आपके पीसी में कुछ इम्प्रूवमेंट होता है या नहीं, क्या उसका परफॉर्मेंस सुधरता है या नहीं। तो मेरे सिस्टम का जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ आप देख सकते हैं स्क्रीन में, और जो रैम का इन्फॉर्मेशन है आप यहाँ आप देख सकते हैं। सो मैंने पहले जो सिस्टम जो मैंने ख़रीदा था उस समय 2 GB का रैम था और अभी मैंने 2 GB एक्स्ट्रा उसमें ऐड किया है। तो चलिए इस देखते हैं कि इसमें क्या कुछ इम्प्रूवमेंट हुआ है या क्या कुछ बदलाव हुआ है। चलिए देखते हैं गाइस। तो ये रहा वो रैम जो कि मैंने अमेज़ॉन से लिया था ऑनलाइन। दोस्तों, अगर आप भी ऑनलाइन ख़रीदना चाहते हैं तो इसके लिए मैं एक अनदर वीडियो भी बना दूंगा कि आप किस तरह रैम का सिलेक्शन कर सकते हैं अपने पीसी या लैपटॉप के लिए, किन किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि रैम को ऐड करने से क्या कुछ इम्प्रूवमेंट आया है। सो गाइज़, ये रहा मेरा वो लैपटॉप सोनी वायो ई सीरीज़ का, और यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने रैम का पार्ट निकाल दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 2 GB का रैम पहले से लगा हुआ है और यहाँ पे स्लॉट खाली है 2 GB का रैम एक्स्ट्रा डालने के लिए। सो मैं अभी 2 GB का रैम डाल के आपको दिखाता हूँ यहाँ पर सिंगल रैम पर वो कैसा काम करता है, और डबल रैम अगर लगा दे स्लॉट में तो कैसा इम्प्रूव होता है। तो चलिए देखते हैं। चलिए तो देखते हैं कि 2 GB रैम में क्या फ़र्क पड़ता है, क्या कुछ हमको देखने को मिलता है इसके परफॉर्मेंस में। तो चलिए इसे जल्दी से ऑन कर लेते हैं। ये रहा इस तरीके से। अब हम यहाँ पे पावर बटन दबा देते हैं। चलिए ऑन होने लगा है। वायो का लोगो, चलिए तो ये आ गया हमारा लॉगिन स्क्रीन। अब इसे जल्दी से हम लॉगिन करते हैं। चलिए अभी देखते हैं कितने देर में होता है। हो जा। चलिए हमारी ये स्क्रीन आ गया। अब झट से हम कुछ करके देखते हैं, जैसे रिफ़्रेश। नहीं हुआ, अभी रिफ़्रेश। थोड़ा समय लग रहा है। और समय लग रहा है। देख सकते हैं कि यहाँ पर टाइम लग रहा है। रिफ़्रेश, रिफ़्रेश एंड रिफ़्रेश।
चलिए अब जल्दी से कुछ ऐप और वेबसाइट खोल के देखते हैं। चलिए क्रोम, ये क्रोम मैंने डबल क्लिक कर दिया। अब देखते हैं कितने देर में खुलता है। अटका पड़ा है। चलिए ये तो ओपन हो गया। अब देखते हैं कुछ। देखिए यहाँ पे अटका पड़ा है। चलिए दूसरा कुछ खोल के देखते हैं। चलिए एंटीवायरस खोल के देखते हैं कितना समय लगता है। डबल क्लिक। चलिए ये तो खुल गया। कुछ और खोल के देखा जाए, जैसे डॉक्यूमेंट। और चलिए अभी खुला दिस पीसी। यहाँ थोड़ा थोड़ा आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हैंग होना चालू हो गया है। यहाँ पे हम जल्दी से ये कुछ कुछ पेजेस खोल देते हैं। ये खुल गया, ये खुल गया, ये भी, ये भी, ये भी। अब थोड़ा यहाँ देख सकते हैं कि आप यहाँ पे हैंग होना चालू हो गया है। यहाँ आप क्लियरली देख सकते हैं कि जैसे ही मैं स्विच करूँगा एक टैब से दूसरे टैब तो कैसे हैंग होता है। ये न्यू टैब, इधर ऐसे से ऐसे। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे लैग आपको देखने को मिलेगा। देखिए देखिए, ठीक है। तो यही मैं आपको दिखाना चाह रहा था कि 2GB में आपको कैसे यहाँ पे हैंग होता है। चलिए इसे करते हैं शट डाउन। ये हो गया क्लोज, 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 क्लोज। अभी यहाँ पे अटक गया। अब यहाँ पे भी इसको भी कर दे क्लोज। यहाँ दबाते हैं विंडोज़ बटन पे। आजा आजा, हाँ अभी दबाए, यहाँ भी अटका हुआ है। शट डाउन का बटन, ये पावर बटन को दबाएं। अभी ये तो है गया, ये दबाए पावर बटन, ये दबाए शट डाउन। अब देखते हैं कितने देर में ये बंद होता है। चलिए ये अब हो रहा है शट डाउन। चलिए ये हो गया पूरी तरीके से हमारा बंद। अब डालते हैं 4GB और देखते हैं। चलिए तो ये लगा देते हैं हम अपना रैम यहाँ पर कुछ इस तरीके से। ये प्रेस किया, लग गया। अब देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा दूसरा भी लग चुका है। अब जल्दी से ऑन करते हैं। ये दबा दिया पावर बटन। चलिए हमारा आ गया लॉगिन स्क्रीन।
अब हम यहाँ पे कर लेते हैं लॉगिन। चलिए ये कर दिया इंटर, हमारा आ गया स्क्रीन। अब हम जल्दी से कुछ पेजेस को, कुछ ऐप्स को, कुछ सॉफ्टवेयर को खोल के देखते हैं कि क्या कुछ ये रिस्पॉन्स करता है। चलिए रिफ़्रेश कर दिया। सबसे पहले हम खोलेंगे उसी तरह ब्राउज़र को, पहले कर देते हैं ब्राउज़र पे। चलिए ये हो गया, ऑन हो गया ये। चलिए इतना जल्दी खुल गया है, ये एक मिनिमाइज़ कर दिए। अब करते हैं हम डॉक्यूमेंट, ये क्लिक कर दिया, डॉक्यूमेंट खुल चुका है। दिस पीसी, यहाँ भी ये भी खुल चुका है, मिनिमाइज़। अब हम खोलते हैं हमारा प्रिंटर, डबल क्लिक, और ये रहा, ये हमारा खुल गया। मिनिमाइज़ करते हैं। अब हम खोलते हैं मोज़िला। चलिए तो हमारा मोज़िला भी खुल गया है। पहले के मुकाबले थोड़ा सा यहाँ पे आपको अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। अब थोड़ा सा हम वेब पेज खोल ले। चलिए ये हो गया हमारा, ये खोल लिए, न्यू टैब। चलिए ये खुल गया, ये भी खुल गया, ये भी खुल गया, ये भी खुल गया, और ये भी खुल गया। चलिए अब स्विच करते हैं। स्विच करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। चलिए और एक खोल देते हैं कुछ इस तरीके से, और 2-3 खोल देते हैं इस तरीके से। चलिए ये हो गया, और कुछ खोलने लायक है। यहाँ खोलते हैं रैम, ये खोल दिया। चलिए और कुछ खोलना है। चलिए फिर से वेब स्टोर, ये खोल दिया। अब चलते हैं, देखते हैं। देखिए यहाँ स्विच करने पर ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है। यहाँ देख सकते हैं। चलिए ये तो ब्राउज़र हो गया। अब चलिए अब करके देखते हैं हम इसे शट डाउन। तो जल्दी जल्दी इसे बंद करते हैं। ये बंद हो गया, ये बंद हो गया, ये बंद हो गया, ये भी, ये भी, ये भी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कोई भी यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं हो रही है। चलिए ये तो बंद हो गया, इसे भी क्लोज़ करते हैं, इसे भी क्लोज़ करते हैं। क्लोज़, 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 और ये डॉक्यूमेंट भी हमारा क्लोज़ करते हैं। अब करते हैं शट डाउन। चलिए यहाँ थोड़ा सा आपको लैग देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि पिछले बार में जब हमने शट डाउन कर रहे थे तो वहाँ से थोड़ा सा हो रहा था। अब चलिए पावर बटन या शट डाउन। चलिए तो ये हो रहा है हमारा शट डाउन। चलिए ये तो शट डाउन हो गया। सो गाइज, आपने इस वीडियो में देख लिया कि किस तरह का इम्प्रूवमेंट आपको देखने को मिलता है। 2 GB में थोड़ा सा आपको लैग मिलता है, लेकिन जब आप एक्स्ट्रा रैम ऐड करते हैं, 4 GB का रैम कर देते हैं, तो थोड़ा सा आपको मल्टीटास्किंग करने में यहाँ पे इम्प्रूवमेंट देखने को मिलता है। वहाँ पे आपको लैग कम मिलता है। लेकिन अगर बूटिंग टाइम की बात करें तो बूटिंग टाइम में बहुत ज़्यादा खास यहाँ पे फ़र्क नहीं पड़ता है। माइनर सा आपको चेंजेस देखने को मिलेगा। 2 GB में थोड़ा सा ज़्यादा मिलेगा बूटिंग टाइम, और जो 4 GB का रैम है उसमें थोड़ा सा आपको कम मिलेगा, माइनर सा। तो ये था मेरा कुछ एनालिसिस जो आपने देखा अभी। और मैं अपने जो रैम लिया है मैंने, तो जो एक्स्ट्रा 2 GB रैम लगाया है उससे काफ़ी हद तक सेटिस्फाइड हूँ। और 2 GB का पहले जो यूज कर रहा था उससे काफ़ी बेटर अभी मेरा लैपटॉप का परफॉर्मेंस है। तो इस तरह से आप भी अपने लैपटॉप में एक्स्ट्रा रैम ऐड करके आप उससे उसका जो परफॉर्मेंस है इम्प्रूव कर सकते हैं। होप गाइस मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो ज़रूर तो लाइक कर दे मेरे वीडियो को,
और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही इस वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं अगर आपको अच्छा लगा है और आप अपने दोस्तों को, अपने फैमिली मेम्बर्स को बताना चाहते हैं तो ज़रूर तो इसे शेयर कीजिए। बाकी की वीडियो इसी तरह और भी नए वीडियोज़ मैं लाता रहूँगा और बाकी के जितने भी वीडियो मेरे चैनल पे पड़े हुए हैं आप उसे देख सकते हैं। इसी तरह के नए वीडियो देखने के लिए मेरे साथ बने रहिए। तब तक मिलते रहेंगे। टाटा बाय बाय। तुम